गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आई एम डॉक्टर शैलजा पांडे। और आज हम बात करेंगे कि अगर बच्चों में नाक बहने की समस्या हो रही है तो उसके लिए क्या क्या होम्योपैथिक दवाइयाँ होती हैं। जैसे अगर बच्चे की नाक बह रही है, एग्रीकस जो है बहुत अच्छी दवाई है उसके लिए। अगर आपके बच्चे को बिना नज़ले के, मतलब जुकाम नहीं लगा फिर भी नाक से साफ पानी बह रहा है लगातार, तो उसमें एग्रीकस 30 हम दे सकते हैं, जो कि उसके लिए बहुत अच्छी है। नेक्स्ट मेडिसिन इज नेट्राम्यूर। नेट्राम्यूर में जब नाक बहती है तो पानी जैसा बहता है, ट्रांसपेरेंट पानी जैसा बहता है, और नाक में जहाँ पे बहता है वहाँ पर छाले जैसे बन जाते हैं, और पेशेंट को जो है स्वाद नहीं आता है और सूंघने में जो है उसको खुशबू नहीं आएगी। तो वहाँ पे नेट्राम्यूर हम देते हैं। नेट्राम्यूर 30 हम दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं अगर ऐसी समस्या है। नेक्स्ट मेडिसिन इज़ एकोनाइट। ये प्रारंभिक अवस्था में सबसे अच्छी दवा है। अगर इस समय क्या होता है कि अगर रोगी को हल्का फुल्का बुखार है, इसके साथ साथ जो है नाक में ड्राइनेस हो रही है, उसके साथ साथ ऐसा लगता है पपड़ी जैसी छूटती है, और बच्चे को बेचैनी या बड़े जिसको भी जुकाम लगा उसको बेचैनी जैसी रहेगी और चटकने जैसा लगता है नाक के अंदर, तो एकोनाइट 30 हम दे सकते हैं, वो उसके लिए बहुत अच्छी है। नेक्स्ट मेडिसिन इज ब्रायोनिया। अगर ब्रायोनिया 30 हम तब देते हैं पेशेंट को अगर पेशेंट को कहता है कि मेरी नाक बंद हो रही है, उसके साथ साथ उसको सर में जो हेड होता है, सर होता है, उसमें मतलब ऐसा लगता है कि बहुत कंजेशन जैसा फील होता है और नाक में सांस लेने में दिक्कत होती है, क्योंकि नाक बंद हो जाती है तो सांस लेने में पेशेंट को तकलीफ होगी। उसके साथ साथ सीने में दर्द, सूखी खांसी की शिकायत करेगा पेशेंट। तो फ्लू के लिए जो ब्रायोनिया है वो बहुत अच्छी दवाई है, उत्तम दवा है। तो हम ब्रायोनिया 30 जो है पेशेंट को सुबह शाम 2 बूंदें आधा कप पानी में दे सकते हैं। फिर जलसीमियम भी जो है नाक में अगर गाढ़ा स्राव हो रहा है, गाढ़ा पानी निकल रहा है, उसके साथ साथ पेशेंट को बहुत छींकें आ रही है, सर दर्द हो रहा है, और पेशेंट कहेगा कि मुझे बैक में, पीठ में जो है ठंडा लग रहा है, और उसके साथ सिर्फ बैक पेन होता है, उसको दर्द भी होता है कमर में, उसके साथ साथ कमजोरी भी बहुत आती है पेशेंट को। कमजोरी होता है, लिथार्जी, नींद जैसा लगेगा पेशेंट को हर समय। तो वहाँ पे हम जलसीमियम 30 पेशेंट को दे सकते हैं, 3 बूंदें आधा कप पानी में सुबह शाम। अगर बच्चे को आपको देना है तो जलसीमियम 30 हम देंगे, 1 बूंद 1 चम्मच पानी में, और इसको 3 दिन में एक बार रिपीट कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन इज आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम जो है नाक बहने के लिए अच्छी मेडिसिन है। अगर पेशेंट के जो है वाटरी डिस्चार्ज हो जाए, नाक से पानी जैसा निकल रहा है, उसके साथ साथ वो पानी पतला और चिपचिपा है, और पेशेंट को छींकें भी आ रही है, उसके साथ साथ पेशेंट कह रहा है कि मेरे हाथ पैरों में बहुत दर्द है, तो वहाँ पर हम आर्सेनिक एल्बम 30 पेशेंट को दे सकते हैं। अगर बच्चे को देनी है तो 1 बूंद 1 चम्मच पानी में पिला दें और तीसरे दिन में रिपीट करें। और अगर आप बड़ों को दे रहे हैं तो सुबह शाम 2 बूंदें आधा कप पानी में आप 3 दिन तक लगातार पेशेंट को दे सकते हैं, उससे पेशेंट को काफ़ी रिलीफ मिलता है। थैंक यू सो मच, टेक केयर ऑफ यू, बाय बाय। ये दवाइयाँ जो है फ्लू के लिए बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं।